हेलो गाइस, फैन एसी में आप लोग का स्वागत है। अरहान टेक्नीशियन न्यू सिस्टम से हम बनाए हैं, आप लोग को दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। देख सकते हो कितना बेहतरीन कूलिंग दे रहा है यार, कसम खुदा कह रहा हूँ, बेहतरीन सा कूलिंग दे रहा है। तो इसके साथ में और एक चीज़ दिखाने का कोशिश कर रहे हैं, इसका जो पानी टपक रहा है, जो उसके अंदर पानी भी टपक रहा है, आप लोग को दिखाने की कोशिश, तो पानी निकल रहा है। मगर इसका सिस्टम वो भी हम सिस्टम कर देंगे, जुगाड़ हो जाएगा। जब इतना सारे जुगाड़ कर दिए हैं तो और भी जुगाड़ करें। और कंप्रेसर देख सकते हो किस तरीके से निकाल के यहाँ ला के बैठा है। कंप्रेसर आउटडोर बार में है और फैन एसी एकदम ज़बरदस्त है भाई, न्यू आइटम बनाए हैं हम।